नमस्कार मी भार्गवी तिरंगा न्यूज मध्ये आपले मनपूर्वक स्वागत आता पाहूया आजच्याच काही ठळक घडामोडी बकरीदच्या पार्श्वभूमीवर श्रीरामपूर नगरपालिका व श्रीरामपूर पोलीस स्टेशन यांच्या वतीने मीटिंग घेण्यात आली होती यामध्ये श्रीरामपूर कुरिशी जमात यांना काही निर्देश देण्यात आले होते त्यानिमित्त श्रीरामपूर कुरिशी जमातचे अध्यक्ष महबूब कुरिशी यांनी श्रीरामपूर शहर व नगर जिल्ह्यात कुरिशी व मुस्लिम समाजाकडून कोणत्याही भावना दुखावणार नाही व ईदही चांगल्या पद्धतीने साजरी होईल तसेच इतर समाज बांधवांना एकतेचा संदेश देत शुभेच्छा दिल्या मागील दोन तीन वर्षांपासून मुस्लिम समाजाने इतर धर्म्यांच्या भावना दुखू नये यासाठी बकरी ईद एक दोन दिवस लेट साजरी केली होती तसेच याही वर्षी गुन्हे गोविंदाने कुणाचे मन न दुखावता ही साजरी होणार असल्याची माहिती मेहबूब कुरिशी यांनी दिली बिस्मिल्ला रहमान रहीम मी श्रीरामपूर कुरिशी जमात की जिम्मेदार होणे की हैसियत आप लोगों को जो है तो आने वाले सत्रह यानी कल जो बकरीद का जो त्यौहार मुस्लिम समाज के लिए बहुत बड़ा अहमियत का है तो वो त्यौहार हमारा आने वाला है और नगर पालिका और पुलिस डिपार्टमेंट के साथ में हमारे दोनों अलग अलग मीटिंग होगी जिसमें हमारे को जो भी इंस्ट्रक्शन दी हुई है जो कायदे हमारे को बताए हुए हैं हमारा समाज श्रीरामपुर का ख़ास करके कुरुसी समाज जो है तो वो पूरे कायदों पर अमल करता आज तक जो है श्रीरामपुर के अंदर बकरी सन्त के मौके पर कोई भी ऐसी घटना नहीं हुई कि जिसकी वजह से किसी समाज दूसरे समाज के लोगों का जो है तो दिल दुखे या उनकी भावना जो है तो भावना दुखे उनकी भावना आहत हो हम लोग ये बातों का ख्याल रखते एक बात मैं आप लोगों को बता दूँ कि पिछले दो साल से जो है बकरीद का सन और आषाढ़ी एकादश हमारे हिंदू भाइयों का सन एक साथ में आया था तो हमारे समाज के लोगों ने खुद यानी पुड़ाकार लेके आगे होके जो है तो हमने हमारा सन एक दिन के लिए हमने मैंने नहीं साझरा किया था कि भाई हमारे हिंदू भाइयों का सन है उनके भावना दुखने को नहीं होना करके हमारे पूरे जी समाज ने और श्रीरामपुर के पूरे मुस्लिम समाज ने जो है तो यानी ये निर्णय लिया था कि हम ये सन जो है तो नहीं साझरा करेंगे क्योंकि उनका हमारे हिंदू भाइयों का बहुत बड़ा सन है उनकी कदर करते हुए हमने हमारे दो साल हमारा सन जो है तो हमने एक दिन जो है तो नहीं किए पीछे दो कदम पीछे होने के पीछे हो गए थे ताकि हमारे हिंदू भाई जो तो उनका सन अच्छी तरीके से साजरा करे उसके बाद हमने दूसरे दिन हमारा सन आ, साजरा किए तो हमारा मकसद ये है कि जो हिंदुस्तान के अंदर जो हिंदू मुस्लिम की जो फिज़ा को ख़राब करे बहुत सारे लोगों ने तो ये पैगाम जाए कि हम जो है तो अमन चाहते और हिंदू मुस्लिम जो है तो सब मिल के जो है तो इस मुल्क के मुल्क में जो है तो अमन चैन सुकून से रहे इसलिए हमारे समाज की तरफ से हम हमेशा यानी दो कदम हम आए पीछे हटते और ऐसे काम करते कि जिससे जो है तो शहर के अमन को ख़तरा ना हो हमारे मुल्क के अमन को खतरा ना हो और किसी का दिल ना दूखे अब ऐसा दूसरा कि भाई हमारे सन में जो चीज़ें होती है आप सब लोगों को मालूम है लेकिन हम आम जो हमारे को सरकार ने जो है तो कायदे हमारे को दिए हुई है कि कोई कौन सी चीज़ की कुर्बानी करने की और कौन सी चीज़ की नहीं करने की तो जो कायदे के अंदर है हम कायदे के अंदर रह के जो है तो हम वो इन चीज़ की कुर्बानी करते कायदे को हाथ में नहीं लेते कायदे का पालन करने वाले हमारे लोग हैं और उसके बाद में हमारे समाज ने और नगर को हमने जो है तो खुद उनको नोटिस दिया और उनको खुद हमने बोला कि भाई ये त्यौहार के वक्त में जो है तो हमारे को स्वच्छता का जो है तो यानी बहुत ज़्यादा ख्याल करना पड़ता तो हमारे को गाड़ियों का पानी का इस काम कामगार लोगों का हमारे को जो है तो तुम आप लोग मदद करो तो नगर हर साल हमारे को मदद करती है इस साल भी मदद करने वाली है और पुलिस डिपार्टमेंट में जो है तो पुलिस डिपार्टमेंट का भी हमारे को ये डिस्ट्रक्शन है कि भाई जो कायदे में है तुम लोगों ने जो तो कायदे का पालन करना कायदे का उल्लंघन नहीं करना अगर कायदे का उल्लंघन किधर होते हुआ दिखा तो पुलिस डिपार्टमेंट जो तो सख्स समक्ष है ये यानी पूरी जो है तो इन्हें कार्रवाई करने के लिए जो उनको तो पावर है वो कार्रवाई कर सकती लेकिन ऐसी कोई घटना इसके बाद यानी ये इस साल क्या हमेशा हम लोग जो इसकी खबर यानी खबरदारी लेते हैं कि ऐसी कोई घटना नहीं होगी जिससे दो मजहब के अंदर जो दो मजहब तो के अंदर तेर निर्माण मैं फिर एक बार जो मेरी से आ, तमाम हमारे हिंदू भाइयों को और मुसलमान भाइयों को जो जो है है तो आने ईद की तो मुबारकबाद देता हूँ और आप लोगों को सबको जो है तो ये त्यौहार की खुशिया अल्लाह से नवनवीन घड़ामोड़ी पहाने करीता तिरंगा न्यूज यूट्यूब चैनल व आपल्या परिसरातील विविध घडामोडी दाखवण्यासाठी आजच संपर्क करा शहाण्णव पासष्ट चव्वेचाळीस अठ्ठ्याऐंशी अठ्ठ्याण्णव